भाई लोग, ओला किस कैसी है। तो हाल ही में मेरे ओला का टायर पंक्चर हुआ था और पंक्चर इतना बड़ा था कि उसको रिपेयर भी नहीं कर सकते थे। और लोकल पंक्चर शॉप्स जो थे वो भी उसमें ट्यूब नहीं डाल सकते थे क्योंकि उनके पास ना तो मेन स्टैंड था ना ही एल की। मैंने पहले ही ओला केयर प्लस का सब्सक्रिप्शन बाय किया था, तो मैंने सोचा क्यों ना न्यू टायर बाय किया जाए, वो तो लगा के मिलेगा। तो मैंने ओला में रिक्वेस्ट की न्यू टायर के लिए, और रिक्वेस्ट करने के लगभग 8 दिन बाद टायर मुझे मिला और उन्होंने बताया कि वो सिर्फ टायर की डिलीवरी करेंगे, हमें खुद से पंक्चर शॉप से वो लगाना पड़ेगा। तो मैंने ओला के इंजीनियर्स से रिक्वेस्ट की कि वो टायर के बोल्ट्स मुझे निकाल के दे। तो इस पूरे सिनेरियो में मुझे इनकी कुछ बातें पसंद नहीं आई कि रिक्वेस्ट करके भी ये 8 दिन में डिलीवरी कर रहे हैं और इन 8 दिन में मेरी गाड़ी पूरी तरह पे घर पे बंद पड़ी थी। और दूसरी बात, मेन स्टैंड परचेस करके भी ये अभी तक प्रोवाइड नहीं कर रहे और टायर भी नहीं निकाल के दे रहे।